greater than 1 when driven piles in loose to medium soil. And this is equal to 1 for large spacing. So somebody is asking, sir, what should be the spacing for equal efficiency, ideal efficiency spacing? That we will calculate, of course. So now, coming to the formula, it is similar to single piles only. So when pile groups are in clay, so they will fail either by block failure, means totally, when spacing is less than 2 to 3 of the diameter of the pile, or individually also they fail when the piles are close, I mean, spaced away from each other. So pile groups in clay, so piles may fail in one of the following ways: by block failure, when spacing is less than 2 to 3 times the diameter of pile, 2 to 3 times the diameter of the pile; by individual pile failure, when piles are spaced wider. So the ultimate load capacity of the pile group in by block failure is given by this formula, that is QUG is equal to CNCAB, same formula tha, single may be same formula tha. CUB matlab जो बेस में कोहेजन रहता हो, एन सी तो मालूम है, इट इज फिक्स 9, ए बी इज इक्वल टू क्रॉस सेक्शन एरिया ऑफ द ब्लॉक। सो प्लीज आप ये याद रखो, व्हेन पाइल सिंगल है क्ले में है, व्हेन पाइल सिंगल है सैंड में है, और कब ग्रुप में है क्ले में है, तो कैसा डिजाइन करना, फॉर्मूला क्या रहता, और मैक्सिमम एमसीक्यूज इसके ऊपर पूछ ले सकता, इसके ऊपर पूछ सकता। दैट इज CUB NCAB, CUB NCAB, plus PB means perimeter of block, ये जो block रहता है उसका perimeter, पूरे sides को add करना, L is equal to embedded length, as I told you, length which is, I mean, hidden, and CU is equal to cohesion. So this is the formula for piles when they are in clay and when they are in group, so this is the formula, okay. So now one problem I will solve, one in detail little bit I will go. So you look at this formula and take down the data. In a 16 pile group, the pile diameter is 45 centimeter, center to center spacing of the square group is 1.5 meter. In a 16 pile group, number of piles is equal to 16. The pile diameter is 45 centimeter, D is equal to 45 centimeters or 0.45 meters. Center to center spacing of the square group is 1.5 meter. If C is equal to 50 kilonewton per meter square, determine whether the failure occur with the piles acting individually or as group. 16 piles है, उनका diameter दिया, उनका spacing दिया, C दिया, क्या पूछता उन्हों, whether ये single act करे तो, मतलब सब अलग अलग रहे तो फेल होते या ग्रुप में फेल होते, ये फेल कब होते आपको वो निकालना है, हाँ, अगर एक्टिंग इंडिविजुअली और एज अ ग्रुप, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है। देखो एक प्रॉब्लम आप अच्छी तरह देखिए, बाकी सब सेम रहते, और एज अ ग्रुप, नेग्लेक्ट बेरिंग एट द टिप ऑफ द पाइल, देखो इसको अंडरलाइन करो, इस सेंटेंस को अंडरलाइन करो, नेग्लेक्ट बेरिंग एट द टिप ऑफ द पाइल मीन्स पाइल, दो टाइप के रेजिस्टेंस है, एक एंड बेरिंग रेजिस्टेंस और एक फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस। ही इज क्लियरली सेइंग दैट नेग्लेक्ट बेरिंग एट द टिप ऑफ द पाइल मींस एंड बेरिंग रेजिस्टेंस को टोटली नेग्लेक्ट करो, पाइल को सिर्फ मान के चलो आप, इट इज फ्रिक्शनल पाइल, ऑल पाइल्स आर 10 मीटर लॉन्ग, take alpha is equal to 0.7, बस बाकी का सब तो सेम। सो ये है डाटा, समझ में आया आपको, एक बार दो मिनट टाइम दे तो हम आपको प्रॉब्लम अच्छी तरह देखो आप, और क्या पूछ रहा वो देख, आई विल मूव फर्दर आफ्टर वर्ड दैट।
or chalo, 16 piles are there. So when 16 piles are there, piles has to be arranged like this. 16 piles, 4 rows, 4 columns. ऐसे करते ना आप लोग. हाँ, उसके बाद n is equal to 16, total number 16. Diameter of each pile is 0.45 meter. So length is 10 meter. अब width of group कितना है? मतलब इस end तक कितना length width है? वो आपको निकालना है. इस end से उस end तक width कितना है? That you have to find. Means from here. तो सबसे पहले देखो, चार piles है तो कितने spacing हो गए? 1, 2, 3. सेंटर टू सेंटर मतलब 3 स्पेसिंग हो गए. तो हर एक स्पेसिंग कितने का है? हर एक स्पेसिंग है 1.5 मीटर का. सो 3 × 1.5 मीटर प्लस ये सेंटर टू सेंटर है, मतलब आधा डायमीटर इसका, आधा डायमीटर इसका. अगर से आप एंड से एंड पकड़ना चाह रहे तो आधा इसका आधा उसका, आधा डायमीटर ये. ओके, सो नाउ इस एंड से इस एंड तक 3 स्पेसिंग प्लस हाफ डायमीटर ये, हाफ डायमीटर ये. सो 3 × 150 + 45. 3 × 150 मीन्स 1.5 मीटर है, सेंटीमीटर में करा कन्वर्ट किया. 3 × 150 = 450 + 45. सो 495 सेंटीमीटर. So, इस एंड से उस एंड तक इसका विड्थ है 495 सेंटीमीटर और 4.95 मीटर. तो ये विड्थ कैसा निकाला मालूम हो आपको? मां तो पाइल्स का लेंथ तो 10 मीटर है और एंड बेरिंग रेजिस्टेंस नेग्लेक्ट किया. एंड बेरिंग रेजिस्टेंस इज टोटली नेग्लेक्टेड, मींस यू हैव टू सेलेक्ट ओनली फ्रिक्शनल पार्ट. एंड व्हेन इट इज फ्रिक्शनल पार्ट, सो when it is frictional part, so like this it will be there. So the pile failure pile for the group is given by alpha into cu into as. Remember, for group alpha is always 1, adhesion factor is always taken as 1. ye nahi likhe to bhi chalta, cu into as bhi likh sakte aap, aap ya chahe to aap itna bhi likh sakte formula. PB into L into CU. AS मतलब L into CU होता. तो alpha is 1, CU is cohesion 50, AS means, देखिए AS मतलब पहले perimeter निकालो फिर length निकालो. Perimeter into length. Perimeter कैसा निकालते हैं आप? एक width है आपका 4.50 का. यह है ना formula. Problem कौन सा हमारा? ये है ना. हाँ, तो देखिए एक लेंथ कितना है आपका विड्थ का? 4.95. तो ऐसे कितने हैं? 1, 2, 3, 4. सो 4 × 9.5 × length is 10. एंड इफ यू मल्टीप्लाई एंड सिंप्लीफाई यू विल गेट QUG इज इक्वल टू 9900 kN. QUG इज इक्वल टू 9900 kN. 9900 kN. हो गया, नीचे ऊपर हो गए, मैं करता हूं बाद में. यहां तक हो गया आपको? तो QUG when it is single it is 9900 kN. क्या हुआ? अब फॉर द पाइल्स एक्टिंग इन ग्रुप, जब पाइल्स ग्रुप में एक्ट कर रहे, क्यू यू जी इज इक्वल टू एन नंबर ऑफ पाइल्स इनटू हर एक का इंडिविजुअल. नंबर ऑफ पाइल्स कितने? 16. याद रखो इसमें हम एंड बेरिंग रेजिस्टेंस बिल्कुल नहीं ले रहे. तो 16 इंटू क्यू यू पी कैसा निकालते? अल्फा इंटू सी इंटू ए पी. सेम फॉर्मूला है उसका, इसका अल्फा इंटू सी. यहाँ पर वहां अल्फा 1 बनता, यहाँ 0.7 बनता. और सी यहाँ 50, वहां भी 50. एपी इज गिवन बाय, वहां ग्रुप में रहे जब 4 × perimeter × length करते थे, यहाँ सिंगल पाइल का पाई इंटू डी इंटू एल करते. और ऐसा करके आप सब्स्टिट्यूट करके मल्टीप्लाई करो. सो पाइल फेल्स इन द ग्रुप बाय द फॉर्मूला
QUG is equal to 7917 kilonewton. 7917 kilonewton, which is less than the load carried by the group action. Hence, the foundation will fail by the pile acting individually. Kam load iska hai. To jiska kam hai pehle usse wo fail ho jata. Therefore, so 7197 is the load you have to take at the failure, and it you have to take when the piles are individual. When the piles are individual. Piles are individual. Things are clear now. पहले देखिए यहां पर एंड बेरिंग रेजिस्टेंस नहीं लिया, इसलिए पहला टर्म आपको ऐड करने की जरूरत नहीं है. ग्रुप में ऐसा निकालते, इंडिविजुअल का भी ऐसा निकालते, मैं आपको बताया. और दोनों में जो छोटा है इट फेल्स बाय दैट मोर, इट फेल्स बाय दैट मोर. ठीक है, ओके, आई विल गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन. दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. Somebody that is Sonali Patel has asked, I think today she is absent. Sir, what should be the spacing of the group so that we will get the maximum efficiency? That efficiency is one. That we are going to calculate now. That we are going to calculate now. Very, very, very important. Achha, group efficiency one kab banta? Agar se in group efficiency, load capacity of group is equal to the load capacity of individual piles, that is QUG is equal to N into QU. अगर से ये condition satisfy हुआ तो efficiency अपने आप one बनता. देखो यहाँ formula है ना आपके पास, मैं दिया ये है efficiency का formula, NG is equal to QUG is equal to N into QU. तो अगर से ये one चाहिए हमको, ये one कब बनता? That is QUG is equal to N into QU. QUG is equal to N into QU. ये condition अगर से satisfy हुआ, ये condition अगर से satisfaction हुआ, then we can say that piles are in, I mean having equal one efficiency. Piles is having one efficiency. यहां पर क्या बोल रहा है इस question में? Determine the spacing of a group of 16 piles. Determine the spacing of a group of 16 piles. 16 piles hai. Determine the spacing of a group of 16 piles with a diameter of 300 mm such that the efficiency of the pile group is 1. Efficiency of the pile group is 1. Efficiency agar se 1 hai. Piles kitne hai number? 16 hai. Diameter is 0.3 meter. Efficiency of the pile 1 आना, तो spacing हम कितना रखना? The piles were constructed in uniform clay, clay में है, with unconfined strength of 50 kPa. मतलब C कितना है? 50/2. ये unconfined compressive strength है, 50/2. That is 25 kPa. Neglect the bearing resistance. यहाँ पर ये भी बोल रहा, देखिए. Neglect the bearing resistance. End bearing resistance को neglect करो. End bearing resistance को neglect करो. और group के लिए alpha 1 ले लो. नहीं भी दिया तो याद रखो हमेशा 1 ही लेना है. और alpha is equal to 9.95 when they are failing by individually. When they are failing by individually. 16 piles है. इस तरह अरेंज किए हैं, या पिछले प्रॉब्लम में हमको कैसा फेल हो रहे थे दिया था, कुछ प्रॉब्लम में एफिशिएंसी पूछता. यहां पर क्या बोल रहा कि एफिशिएंसी वन है, आपको क्या करना है? स्पेसिंग यस कितना है निकालना है. स्पेसिंग यस कितना है निकालना है. प्लीज गो थ्रू द क्वेश्चन वंस एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट हैज बीन आस्क्ड. Try to understand what has been asked.
स्टार्ट करो ओके सेम पिछले प्रॉब्लम के जैसा ही है लेकिन यहाँ पर यस निकालना है एफिशिएंसी दिया। देखिए इसका जो ब्रेथ है ये बी है और ये एल डैश है ये 16 रहने से दोनों भी सेम रहते दैट इज 3s+d ये 3s+d ये 3s+d मतलब पेरीमीटर बनता है इसका 4 × 3s+d वेयर एस इज स्पेसिंग जो हमको निकालना है डी इज डायमीटर क्यू इज 50 kPa बट सी यू इज गिवन बाय हाफ ऑफ 50 दैट इज 50/2 इट इज 25 kPa it is 25 kPa cu is equal to 25 kPa cu is equal to 25 kPa ng is equal to 1 so ng is equal to 1 and ng is given by qug divided by n into qu or qs तो हम पहले क्यू यू जी निकालेंगे उसके बाद क्यू एस निकालेंगे उसको एन से मल्टीप्लाई करेंगे देन ये दोनों को इक्वेट करेंगे बिकॉज एन जी इज वन बिकॉज एन जी इज वन फॉलो एन जी कितना है यहां पर वन है सो नाउ कमिंग टू द प्रॉब्लम ब्लॉक फेल्यूअर व्हेन द फेल इन द ग्रुप इट इज गिवन बाय सी यू एन सी ए बी प्लस अल्फा सी यू एस बट सिंस The end bearing resistance has been neglected, तो first part पूरा चले जाता first part क्या हो जाता चले जाता बचता क्या formula group के लिए alpha into cu into as and for group alpha is always one नहीं भी दिया तो आपको लेना ही है so it is one into cu is 25 and ये कितना है इस पेरीमीटर कितना बता 4 × 1 side और 2 × b+l- कैसा भी कर सकते हैं 4 × 3s+d करो या 2 × b+l- करो लंबा चौड़ा करा डायरेक्टली 4 × b करो बस है इंटू एस इज लेंथ तो वन दिस इज 2s × 2 × 3s+d + 3s+d ये 2 × 3s+d होता 4 सो ये 25 × 400 सो 100 × 3s+d × l दिस इज द इक्वेशन 1 व्हेन दे आर फेलिंग इन ग्रुप qug इज इक्वल टू 100 × 3s+d × l 100 × 3s+d × l or so now once you get qug make it as equation 1 make it as equation 1 now when they are single so ye aaya qug aap isko equation 1 bano when they are failing single So QUS is given by alpha into CU into AS. Alpha is 0.95, CU is 25, AS is given by pi into D into L. So D I have taken not 0.3 because 300, because everything we are taking in mm. Therefore, I will take this as 300. So now QUG is equal to N into QS. QUG already we have calculated. It is going to be 100 × 3s+300. Into L is equal to number of piles is 16 into QUS is 0.95 × 25 × pi × 300 × L. यहाँ पर सिवाय S के everything is known. सिवाय S के everything is known. Therefore S is equal to 1094 mm. So this is 1094 mm. इस तरह स्पेसिंग निकालते स्पेसिंग में एफिशिएंसी 1 रखना मैक्सिमम अच्छे एफिशिएंसी के लिए और QUG is equal to N into QS निकालना QUG निकालो सेपरेटली फिर QUS निकालो सेपरेटली इसको N से मल्टीप्लाई करो ओके ओके आई विल रिपीट इट सो QUG is equal to N into QS करो यू विल गेट द आंसर ओके आई विल रिपीट द थिंग्स वंस अगेन इस क्वेश्चन में देखिए तीन टाइप के क्वेश्चन इसमें पूछ सकता या तो आपको ग्रुप का एफिशिएंसी निकालो बोलता वैसा प्रॉब्लम करेंगे हम या तो बोलता कि या ग्रुप में फेल हो रहा या सिंगल फेल हो रहा निकालो बोलता
उस टाइप का भी एक प्रॉब्लम करा मैं। यहां पर क्या बोल रहा, हमको स्पेसिंग निकालना है पाइल्स का सो दैट एफिशिएंसी इज 100%, एफिशिएंसी इज 1। इस कॉन्सेप्ट को यहां पर अच्छी तरह देखो, हमको एफिशिएंसी को 100% करना है। एफिशिएंस मैं क्या बोला था आपको, पाइल्स क्लोज है तो एफिशिएंसी कम होता, पाइल्स दूर है तो एफिशिएंसी ज्यादा होता। हमको ना ही एफिशिएंसी 100 के ऊपर चाहिए ना ही 100 से कम चाहिए, हमको एग्जैक्ट 100 चाहिए। एग्जैक्ट 100 चाहिए तो हमको पाइल्स का स्पेसिंग कितना रखना, हाउ मच स्पेसिंग ऑफ पाइल्स वी शुड टेक, दैट्स आवर क्वेश्चन हियर, दैट्स आवर क्वेश्चन हियर। सो टू गेट दैट वन, ओके गॉट इट। सो क्यू यू जी इज इक्वल टू एन इंटू क्यू एस, एन इंटू क्यू एस। ये मतलब कॉन्सेप्ट क्या है, देखो आप कॉन्सेप्ट क्या आता है यहां पर, कॉन्सेप्ट क्या आता है यहां पर कि हमको एफिशिएंसी वन करना है। वो क्या करना है, एफिशिएंसी वन करना है। अगर से एफिशिएंसी वन करना है, अगर से मैं एन जी वन लिया तो ये इसको इधर लेफ्ट हैंड साइड में लाओ, क्यू यू जी इज इक्वल टू एन इंटू क्यू एस बनता। तो आप क्या करो, क्यू यू जी निकालो पहले, उसके बाद क्यू यू एस निकालो, ये दोनों को इक्वेट करो, ये दोनों को इक्वेट करो, तो डेफिनेटली यू विल गेट द स्पेसिंग इज इक्वल टू हाउ मच, वी विल गेट स्पेसिंग इज इक्वल टू हाउ मच। ओके सो नाउ इसके लिए मैं क्या करा पहले, तो यहां पर आया, देखो क्वेश्चन इधर है। हाँ सो पहले मैं क्या करा, देखो ग्रुप का निकाला फेल्योर, ग्रुप का फेल्योर के लिए पहले इसका बी कितना है, एल कितना है निकाला, उसका पेरीमीटर निकाला, वो सब यहाँ सब्स्टिट्यूट करा, दिस इज 1 × 25, ये तो जीरो हो जाता ना क्योंकि एंड बेरिंग रेजिस्टेंस नेग्लेक्ट है। अल्फा इज 1, Cu is 25 into 4 into B plus L dash into L. All these things I simplified. And after simplifying, what I got is QUG is equal to 100 into 3S plus 30 into L. 100 into 3S plus 300 into L. Ye hota when they are failing by group. When they are failing by group. उसके बाद सिंगल फेल्यूर निकालो, सिंगल फेल्यूर का फॉर्मूला है अल्फा इंटू सी यू इंटू ए एस, अल्फा इंटू सी यू इंटू ए एस, अल्फा इज 0.95, अल्फा इज 0.95, सी यू इज 25, सी यू इज 25 इंटू ए एस, ए एस इज पाई इंटू डी इंटू एल, पाई इंटू डी इंटू एल। So in this way, Ng is equal to QUG divided by N into QS. तो उस फॉर्मूले से इक्वेट करो, separately QUG निकालो, QUG निकालने के बाद QUS निकालो, इसको 16 से मल्टीप्लाई करो, ये इक्वेट करो और इसको सिंप्लीफाई करो, आप करके देखो। आप मैं तो डायरेक्ट रख दिया, अब आप बोलेंगे सर आप यहाँ 300 क्यों लिए, क्योंकि सब हम mm में ले रहे हैं यहाँ पर, तो इसीलिए ये 300 लिया, बाकी का सब सेम है। आप अगर से वैसा 0.3 लिए तो ये एस भी 0.3 में आता, बस उतना केयर करो और इसको सिंप्लीफाई करो, यू विल गेट द आंसर दैट इज गोइंग टू बी द स्पेसिंग, दैट इज गोइंग टू बी द स्पेसिंग। ठीक है, okay, any doubt please, anything if you want to know, anything if you have any doubts please, after this what I will do is
when your syllabus is over, we don't know when the exams are going to start. When syllabus is over, I will, when I complete, from the gate point of view, I will make some PPTs, of course, from gate point of view, and then I will take what is the question to be asked in the gate, kis type ke rehte, uska hum alag se padhenge. Har jo jo important topics hai, GT1 aur GT2, दोनों मिला के कुछ इंपॉर्टेंट पीपीटीज बना के मैं कि प्रॉब्लम लेके मेडिजी से जो भी सॉल्व है ओल्ड, मतलब आइडिया आना आपको कि गेट को कैसा मैं प्रिपेयर करूं. ये एग्जाम का तो ये चलते रहता. देखिए गेट को प्रिपेयर करो, यूनिवर्सिटी को प्रिपेयर करो, पहले तो आपको सब्जेक्ट का नॉलेज होना जरूरी है ही है. अब मैं डायरेक्ट गेट को ही प्रिपेयर करता हूँ सर, ऐसा नहीं होता. अब बहुत से लोग सोच रहे होंगे ये सब क्या पढ़ना है, मैं डायरेक्ट गेट को पढ़ता हूँ, ऐसा नहीं है. आप ये सब पढ़े तो ही आपको गेट को पढ़ने के लिए ईजी होता, ठीक है. और मैं आपको बार बार बोल चुका हूँ, गेट का अपना वेटेज, गेट का अपना वेटेज है, और उसमें जीटी का बहुत इंपॉर्टेंस है. सिर्फ मैथ्स एप्टीट्यूड और जीटी करके आप नियर अबाउट 50% सिलेबस कर सकते, याद रखो. और बचे सो 50% के लिए कितना पढ़ना पड़ता आपको, इसलिए ये तीन टॉपिक आप पानी पानी कर दो पहले, मैथ्स एप्टीट्यूड और जीटी. और तीनों भी उतने मुश्किल नहीं है और ज्यादा सिलेबस नहीं है, so that maximum you can score from these three subjects only. Okay? तो मैं गेट के क्लासेस फिर स्पेशली जीटी के लिए और अलग अलग लूंगा, गेट के क्वेश्चंस लूंगा. We will go for that one. Once we complete this syllabus, before 2022 में तक कंप्लीट कर लेके, उसके बाद I will start that one. ठीक है. So कुछ डाउट है तो पूछो एक ग्रुप के प्रॉब्लम्स में. और कल तो छुट्टी है, परसों मैं नेगेटिव स्किन फ्रिक्शन लूंगा और ग्रुप के बहुत सारे प्रॉब्लम कराऊंगा. फ्राइडे के दिन हो सकता है मैं टेस्ट एक भी नहीं लिया, आपको दो टेस्ट लूंगा उस दिन. फ्राइडे तीन पीरियड्स है मेरे, तो दो टेस्ट भी दे दो. सब फॉर्मेलिटी है ये, मुझे पता है, बट एनी वे आई हैव टू टेक इट. और हो सकता है कि मैं फ्राइडे के बाद, फ्राइडे इटसेल्फ मैं नया चैप्टर शुरू करूँ. इसके बाद मैं लूंगा शीट पाइल वॉल्स, बहुत इंपॉर्टेंट अलग वो एक चैप्टर है. उसके बाद स्टेबिलिटी ऑफ स्लोप्स, जो समझने के है वो जल्दी मैं खत्म कर दूंगा. उसके बाद थ्योरी बसता, और थ्योरी मैं हर एक पीरियड में एक एक चैप्टर वी कैन कंप्लीट. मैं आपको नोट्स दे दूंगा, आप खुद पढ़ ले सकते हैं, एमसीक्यूज दूंगा, तो थ्योरी आप खुद भी पढ़ते, समझ में आता आपको बहुत सारा थ्योरी, उतना प्रॉब्लम नहीं होता आपको. ओके, ठीक है. एक ब्रेक ले लो इसके बाद, एंड वी विल गो फॉर मोर प्रॉब्लम आफ्टर द ब्रेक एंड देन अटेंडेंस.